अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। मैं बिल्कुल ठीक अल्हम्दुलिल्लाह और दुआ करती हूँ कि आप भी अपने घरों में सब सही हो, सलामत हो। आज आपके लिए फिर एक रेसिपी चिकन की लेके आई हूँ, लेकिन ये चिकन बहुत ही आसान और बहुत कम इंग्रेडिएंट से बनने वाला है। घर के मसालों से हम इसको बनाएंगे और बहुत आसानी से जो चिकन हमारा बन के तैयार हो जाएगा। तो चिकन जो रेसिपी है उसको भी साथ साथ हम लोग डिस्कस करेंगे, और इसके साथ साथ जो है आजकल जो मुल्की हालात हमारे जा रहे हैं, तो एक अजीब सी हलचल सी मची है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। पहले मैं आपको बता दूं, मैंने लिया है यहाँ पर ऑयल, और उसके अंदर मैंने डाला है तकरीबन ये जो नहीं 1 kg से तकरीबन थोड़ा सा कम ये चिकन है यहाँ पर मेरे पास। उसको मैंने ऑयल में डाल दिया, और उसके बाद जो है इसमें मैंने थोड़ा सा सॉल्ट डाला और थोड़ा सा मैंने ज़ीरा डाला, और इसको थोड़ी देर के लिए यहाँ पर मैं फ्राई करूँगी। और इसके अंदर जब हल्का सा ही इसने अपना कलर चेंज किया है, तो मैंने इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ में 2 सब्ज़ मिर्चें भी इसके अंदर मैंने जो है ना वो ग्राइंड करके डाल दी है। और यहाँ पर अब मैं क्या करूँगी कि इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई करूँगी। अच्छा, मुझे यहाँ पर अपना बर्तन देख के याद आ गया कि जब मैं यहाँ शिफ्ट हुई ना, तो ये चूल्हा जो मेरा था, आपको पता ही है, जो मेरा ओवन है, तो ये जो है ना ये वहाँ सुई गैस पे चल रहा था बिल्कुल सही। जब यहाँ हमें सुई गैस नहीं मिली, मैंने गैस पे इसको स्टार्ट किया, तो ये ना कभी कभी ठीक चलता है और कभी कभी जो है ना ये बहुत ज़्यादा कालक छोड़ता है। हमने इसको बहुत चेक करवाया, लेकिन इसका बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है, तो मेरे बर्तन जो है ना बहुत ज़्यादा काले होने शुरू हो गए हैं। तो अगर आपके पास इसका कोई हल है तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि इस चूल्हे को मैं किस तरह से ठीक करवाऊँ। इसकी वॉशर वगैरह हर चीज़ चेंज करवाई है, लेकिन इसकी कालक जो है वो भी नहीं जा रही है। और यहाँ पर जो है मैंने क्या किया है कि जो चिकन को थोड़ी देर के लिए फ्राई किया है, और यहाँ जब चिकन ने अपना अच्छा सा कलर बिल्कुल फ्राई हो गया, अच्छा सा कलर चेंज कर लिया, वही देखिए ब्राउनिश शेड आ गई है, तो मैंने यहाँ पर इसको निकाल लिया है। घी से मैंने निकाल लिया। आप यकीन कीजिए इस टाइम ये चिकन इतना टेस्टी है कि आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं। मेरे बच्चे ऐसे ही इसको काफ़ी सारा खा गए थे साथ, लेकिन मैंने क्योंकि हंडिया बनानी थी, और मैंने फिर इसी ऑयल के अंदर जो एक प्याज है बड़े साइज़ का, उसको मैंने बारीक बारीक सा काट लिया, और उसको थोड़ी देर के लिए मैंने यहाँ पर फ्राई किया है। जैसे प्याज थोड़ा सा क्रिस्टल होगा, तो मैंने इसके अंदर काली मिर्चें ऐड की हैं, हाफ़ टी स्पून के बराबर, हाफ़ टेबल स्पून सॉरी, चिकन मैंने काली मिर्चें डाली हैं, और तकरीबन हाफ़ टी स्पून मैंने इसके अंदर डाला है धनिया कुटा हुआ, पिसा हुआ, और यहाँ पर जो है ना मैंने इसके साथ डाल दिया थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब इन सब चीज़ों को जो है ना मैं थोड़ी देर के लिए इसको भूनूंगी मसाले को, और थोड़ा सा यहाँ पर मैं पानी डाल दूँगी इसके साथ, ताकि जो हमारा मसाला है वो जले नहीं। थोड़ी देर के लिए यहाँ पर मैं इसको फ्राई करने के साथ ही इसमें कुछ और अपने इंग्रेडिएंट भी डालूंगी, साथ पानी डाल दिया ताकि जो हमारा मसाला जो है वो जले नहीं। और यहाँ पर हल्का सा मैं इसको फ्राई कर रही हूँ। इसके साथ ही यहाँ पर मैंने एक अदर टमाटर ले लिया है बड़े साइज़ का, उसको भी मैंने इस तरह बारीक बारीक सा काट लिया। मैंने आपको उस दिन बताया था कि टमाटर जो है वो मैं इस तरीके से डालती हूँ, वो जल्दी गल जाता है और नज़र नहीं आता, तो हमें ना ग्राइंड वगैरह करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अक्सर लोग जो है ना वो उसको ग्राइंड करते हैं तो मसाले को बाद में, लेकिन मैंने कभी मसाला ग्राइंड नहीं किया। तो यहाँ पर अब मैं क्या कर रही हूँ कि मैंने यहाँ पर हाफ़ टी स्पून जो है वो लाल मिर्च जो है वो कुटी हुई डाल दी है। अच्छा, बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनेगा, लेकिन क्योंकि लाल मिर्च जो है ना मैं यहाँ पर यूज़ करी कुटी हुई, बहुत ज़्यादा मेरी स्पाइसी नहीं है। कुछ लोग के पास लाल मिर्च जो होती है ना बहुत ज़्यादा स्पाइसी होते हैं, तो उससे ज़रा स्पाइसेस तेज़ होते हैं। सिर्फ इसमें कलर आ रहा है खाने के अंदर, लेकिन स्पाइसेस इसके बहुत लाइट से हैं। और यहाँ पर मैंने ना थोड़ी सी दही डाल दी है, और दही के साथ मैं थोड़ी देर के लिए इसको भूनूंगी। तकरीबन 2 से 3 टेबल स्पून जो है ना वो दही है इसके अंदर मैंने डाली है, तो इसके साथ ना मैं इसको यहाँ पर भून रही हूँ। और अब हम थोड़ी सी बात करते हैं अपने मुल्क की हालात पे, जो हमारे हालात जा रहे हैं। तो आपको पता है कि जो जब भी न्यूज़ लगाए ना कुछ नया ही आता है। तो सिर्फ मुझे आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करनी थी कि हम लोग जिस एरिया में बैठे हैं यहाँ पर, तो ये बहुत ज़्यादा फाइन किसी दिनों फैल गई कल परसों कि यहाँ पर जी ड्रोन आ रहे हैं और ये वो आ रहा है। तो सिर्फ इतना ही कहूँगी कि प्लीज़ ऐसी हो तो रहे हैं, लेकिन प्लीज़ पैनिक क्रिएट मत करें, तसल्ली रखें। एज ए मुसलमान, बीइंग ए मुसलमान, हमारा यकीन होना चाहिए कि हम मुसलमान हैं ना, तो इस किस्म की बातों से हमें घबराना नहीं चाहिए। इंशाल्लाह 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 अल्लाह ताला इस्लाम का बोल हमेशा बाला रखेंगे इंशाल्लाह। और यहाँ पर जो है मसाला मेरा भून गया, और उसके अंदर मैंने जो है वो चिकन अपना फ्राई किया वो चिकन डाल दिया, क्योंकि चिकन हमारा ऑलरेडी गला हुआ है, तो यहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा इसमें पानी नहीं डालना। तो थोड़ी देर के लिए मैं इसको यहाँ पर फ्राई किया है, तकरीबन 5 मिनट मैंने चिकन मसाले के साथ इसको फ्राई किया, और बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाला है ताकि जो है वो जले नहीं, और बहुत अच्छी सी कढ़ाई हमारी तैयार हो जाए। अब आप ये देखिए, मैंने इसमें कोई बाज़ार का मसाला नहीं डाला, लाल मिर्च मैंने पिसी हुई भी नहीं डाली है। तो बस अब मैं यहाँ पर पानी डाल के ना इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रख दूँगी, और यहाँ हमारी बहुत ही मज़ेदार सी कढ़ाई तैयार हो गई है। आपको बिल्कुल बाज़ार का टेस्ट आएगा, बाज़ार के मसालों के बगैर। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और मुझे बताइएगा कि आपको मेरी आज की रेसिपी जो है वो कैसी लगी। साथ ही मैंने जो है ना वो एक तरफ रोटियाँ बनानी शुरू कर दी, और एक तरफ जो है मैंने सालन रख दिया, और ये जिसकी फ़ाइनल लुक
मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, और ये आप ज़रूर घर में ट्राई कीजिएगा। और अपने मुल्क प्यारे पाकिस्तान के लिए, अपने फ़ौजी भाइयों के लिए ज़रूर उनके लिए दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला जो है वो उनको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। और अपना बहुत ख़्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा, अपने मुल्क को याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।